आज मैं वेलकम बैक टू माय चैनल एंटनी ब्लॉग। सब लोग कैसे हो? होप से भी अच्छे होंगे। गाइस बात ऐसा है, इस ब्लॉग में क्या होगा आप लोग को ठपने लेके पता चल गया है। तो डी आई लिटिल मास्टर का जो विनर है तो नवजीत नारजारी, तो वो आज आने वाले हैं यहाँ पर। तो मुझे पता नहीं था, एक्चुअली मैं बहुत बीमार हूँ 7 दिन से, मतलब बहुत हालत खराब है। देख रहे आप लोग देख सकते हैं मेरे चेहरे पे बीमारी छाई हुई है। तो मैं बस इतने दिनों तक गर्मी था, तो बस आज थोड़ा थोड़ा अच्छा लगा तो मैं बाहर आया था ऐसे ही। तो आते ही मुझे पता चला कि आज यहाँ पर ऐसे आने वाले हैं हमारे यहाँ पर जमुई में। तो फिर मैंने सोचा अगर आ रहे हैं तो आप लोग को दिखा भी देता हूँ कि अभी अभी बस डीआईजी हिमाचल मस्तर फोन जीत के आए हैं। हमारे गोलाघाट का ही लड़का है, 16 साल लड़का है। तो वही आज आप लोग को मैं थोड़ा बहुत दिखाऊंगा। और मेरा मतलब ब्लॉग करने का हिम्मत नहीं है मेरे में, मतलब बहुत ही तबीयत मेरा ख़राब है। सो मैं बस जब रात को जब वो आएगा शाम को 6-7 बजे आने वाले ऐसे बोला, मैंने पूछा था अभी यहाँ पर कॉमेडी वालों को, तो तभी आप लोग को थोड़ा दिखाऊंगा। बाकी तो हिम्मत बिल्कुल भी नहीं है मेरे पास। सो सीधा आप लोगों को रात में मिलेंगे, उसको दिखाऊंगे। मिलते हैं बाद में। শুভেচ্ছা জনাওক, আশীর্বাদ দিয়ক সকলোৱে। যথেষ্ট ভাগৰত আছে, তেওঁ টোপনি ধৰিছে, গতিকে ভাগৰত আছে, আপোনালোকে অকণমান মৰম দিব। নাৰ্জাৰীক এখনি ফুলাম গামোচাৰে প্ৰথমতে সম্ভাষণ জ্ঞাপন কৰিব আমাৰ যুটীয়া সম্পাদক ঋতুপন দত্তই। ইয়াৰ পিছতে এটি স্মাৰক আছে, স্মাৰকটো আমি মৃদুল বৰা ছাৰক স্মাৰক প্ৰদান কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছো। আমাৰ ঋতুপন দত্তক এটি জাপিৰে আমি শুভেচ্ছা জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছো আৰু এটি হাততালি দিব পুনৰবাৰ। ইয়াৰ পিছতে আমি এখনি অভিনন্দন পত্ৰ যুগুত কৰি উলিয়াইছিলোঁ, অভিনন্দন পত্ৰখন আমি পাঠ কৰি দিছো। জামুগুৰি প্ৰেছ ক্লাবৰ উদ্যোগত কৃতি ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ বিশেষ অভিনন্দন আৰু বঁটা প্ৰদান অনুষ্ঠান, স্থান জামুগুৰি বজাৰ ৰংগমঞ্চ, দিনাংক 30 জুন 2022। আন্তৰিক অভিনন্দন সমীপেকো মৰমৰ নৱজিত নাৰ্জাৰী, জি টিভি ডি আই ডি লিটল মাষ্টাৰ ছিজন 5ৰ ৰাষ্ট্ৰীয় পৰ্যায়ৰ নৃত্য প্ৰতিযোগিতাত বিজয়ী, অন্তহীন তোমাৰ স্পৰ্শ, নীল নৰ্ভত তোমাৰ অক্ষত স্নেহ, সানিধ্য নদী বৰুকণে তিতি মিচি লৰা বোন মানুহ স্নেহাভাজন একো, সৰ্বপ্ৰথমে আমাৰ আন্তৰিক অভিবাদন জ্ঞাপন কৰিবা। সকলকে নমস্কার, মই জামুগুৰি প্রেস ক্লাব সেক্রেটারি স্যারক মই ধন্যবাদ জানাইছো আর সবে অসমবাসী রাইজক মোর নমস্কার, আপনাদের মই ধন্যবাদ জানালো। আপনাদের মোক ইমান ভোট দি মোক উইনার বনালে, সেই কারণে সবকে থ্যাংক ইউ সো মাচ, আর মোক এনেকে সদায় মরম করে থাকিব। জয় আই অসম। সবে যোনে মোৰ নিচিনা সৰু আছে যাক ডান্স কৰি ভাল লাগে তেন্তে আৰু আৰু কষ্ট কৰিব ডান্সত, যিমান পাৰে সিমান কষ্ট কৰিব, আৰু যেতিয়াও আপুনি ৰিজেক্ট হয় তেতিয়াই আপুনি ছিলেক্ট হয়। আৰু আৰু যোনে আৰু সবেতো পঢ়ে, সবে ভালকে পঢ়ি থাকিব। থেংক ইউ। তো আপোনালোকে জানে যে তেওঁ 28 তাৰিখে মুম্বাইৰ পৰা যেতিয়া তেওঁ উইনাৰ হ'ল, উইনাৰ হোৱাৰ পিছদিনাখনৰ পৰাই বিভিন্ন চেনেল মাধ্যমৰ লগতে আৰু আপোনাৰ ইউটিউবাৰ বিভিন্ন তেওঁলোকে ৰিপৰ্টাৰসকলে আৰু চেনেলৰ উইনাৰ হোৱাৰ পিছত বহুত কাম থাকে, বহুত এগ্ৰিমেণ্ট থাকে, আৰু তেখেতৰ পৰা বেলেগ বেলেগ চেনেলবিলাকে তেখেতক ইণ্টাৰভিউ লয়। তেনেকুৱা অৱস্থা তেখেতে তাতো ভালকৈ থাকিব পোৱা নাই, শুব পোৱা নাই। আপোনালোকে বিশ্বাস কৰিব, ৰাতিপুৱা 5টা বজাত তেখেতক চেনেলে উলিয়াই লৈ যায়, তাৰপিছত গোটেই বাইদেউৱে ৰুমত বহি থাকিব, তেওঁ মানে অপেক্ষা কৰি থাকিব, তাৰপিছতে আপোনাৰ ৰাতি অতি কমেও মানে 2টাৰ পৰা লৈ 3:30-4 বজাত তেখেতক আনি থৈ যায়। আপোনালোকক আপোনালোকে নৱজিতক সঁচাকৈ মানে নৱজিত নাৰ্জাৰীক ইমান আপোনালোকে কষ্ট কৰি ভোট প্ৰদান কৰিলে যে নিজৰ মোবাইলেৰে দিছেও, লগতে গাঁৱৰ সকলো মানুহৰ পৰা আপোনালোকে মোবাইলত ভোট দিছেনে নাই এইবুলি আমাৰ এই গোলাঘাটবাসী বিশেষভাৱে আপোনালোকে কোনো জাতি ধৰ্ম কোনো আপোনালোকে বাছ বিচাৰ নকৰি পিনে আপোনালোকে যে নৱজিত এজন গোলাঘাটৰ সুযোগ্য সন্তান হিচাপে আপোনালোকে আজি
অসমৰ প্ৰতিনিধিত্ব কৰি ভাৰতবৰ্ষৰ বুকুত এটা চিনাকি দাঙি ধৰিবলৈ আপোনালোকে সুবিধা দিলে, আমাৰ গোলাঘাটৰ অসমৰ গৌৰৱ হিচাপে আপোনালোকে এটা পৰিচয় দাঙি ধৰিবলৈ সুবিধা দিলে, তাৰ কাৰণে মই নৱজিতৰ পৰিয়াল হৈ আপোনালোকক অশেষ ধন্যবাদ জনালোঁ। ধন্যবাদ। गाइस अभी मैं आ गया हूँ वहाँ से और पहुँच चुका हूँ घर। तो आप लोग ने देख लिया नवजीत नारजारी को जो डिया जल्दी का चैंपियन था। हम सभी लोगों ने सोचा था कि वो थोड़ा डांस करेगा, लेकिन बेचारे का हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। आप लोगों ने देखा और उनके मामा ने भी बताया कि 27 को लोग पहुँचे थे आसाम और तभी से नॉन स्टॉप ट्रेवल ही कर रहे हैं इधर से उधर इधर से उधर। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में गए, कोकराझार गए, नौगांव गए, सोनितपुर में गया, फिर हुजाई में गया, ऐसे ही बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट घूम रहे और आज सुबह से ही पूरे गोलाघाट डिस्ट्रिक्ट में यहाँ से वहाँ घूम रहा है। तो वो वैसे ना सोता अच्छा है तो बहुत टायर्ड है, दिख भी रहा है उसके चेहरे पे, मतलब नींद बहुत आ रहा है उसको, नींद ठीक से हो नहीं पा रहा है, तो इसलिए डांस नहीं किया। लेकिन उसके मामा ने वादा किया कि एक दिन और आएंगे जामुंगरे में और डांस करेंगे। तो उस दिन अगर वो आएंगे, अगर डांस करेंगे, तो मैं उनका डांस आप लोग को दिखाने की कोशिश करूँगा। बाकी सोता मतलब ब्लॉक था, मुझे पता भी ना पहले आप लोग को बताया था, बस मैं जस्ट बाहर जब गया था शाम को तभी मुझे पता चला, तो इसलिए थोड़ा बहुत दिखा दिया और अच्छा लगा उससे मिलके। बहुत छोटा लड़का है, मैं कभी सोचा नहीं था, टीवी पे मतलब लगता नहीं है कि इतना छोटा है, लेकिन जब रियल लाइफ पे उससे मिला तो मतलब बहुत ही ज़्यादा छोटा बच्चा है। और बस यही सो आप लोग को नेक्स्ट ब्लॉग में मिलेंगे, क्योंकि मेरा भी थोड़ा तबीयत ठीक नहीं है, थोड़ा अच्छा लगा इसलिए बाहर जा पाया, नहीं तो घर में ही था मैं। बाकी आप लोगों से बहुत जल्द एक नया ब्लॉग में मिलेंगे कहीं नए प्लेसेस पे, जहाँ पर जाऊँगा कुछ दिखाऊँगा आप लोगों को। थोड़ा बहुत मतलब बीमार हूँ और थोड़ा बिजी भी हूँ, इसलिए मतलब ब्लॉग नहीं कर पा रहा हूँ। एक महीना हो गया एक भी ब्लॉग नहीं डाला मैंने चैनल पे, लेकिन बहुत जल्द आएगा, कहीं कहीं प्लेसेस पे जाऊँगा मैं, प्लानिंग है मेरा। तो मिलते हैं बहुत जल्द आप लोगों से। बाकी आज का ब्लॉग अगर आप लोग अच्छा लगा लाइक करता है, शेयर करें, कमेंट करें, ब्लॉग करें, सब्सक्राइब करना चैनल पर जब है, लेकिन उसको ऐसा मत करता है, मुझे जब तक कीप सपोर्टिंग। थैंक यू फॉर वेटिंग, थैंक यू फॉर वेटिंग।